जी जी वो है। किधर नीचे कमर में दर्द है? जी ये दो पास। अच्छा, टांग में भी आता है? जी टांग में। पाँव की उंगलियों में दर्द होता है? जी सुन होती हैं? जी पाँव सुन होता है? नहीं पैर इतने सुन है ना दर्द है पिन्नियाँ आती है टांगें सुन होती हैं? जी दोनों में दर्द है एक में? दोनों में गोड्या में दर्द है छिक्के हुए हैं। अच्छा, ऊपर कंधों में भी प्रेशर होता है कि हाँ पाँव में सूज जी होता होना है? है। बाजुओं की हाथों की उंगलियां तो नहीं सुन होती? हाँ क्या है दाढ़ी दर्द दोनों सुन नहीं होती है दर्द लगता है। दर्द होता है जी अभी? दर्द ठीक है, बाजुओं में यहाँ तक दर्द तो नहीं आता ऊपर से? नहीं नहीं आता? नहीं कब से है ये दर्द? 4 साल से है? ठीक है। अभी आपने कोई दवाई कोई पेन किलर तो नहीं खा रहे इसके लिए? नहीं ब्लड प्रेशर नहीं खा रहे हैं आज कोई दिक्कत अच्छा नहीं। जी ठीक है। इसका प्रॉपर जो ट्रीटमेंट होता है ना, ये जो आप बता रही हैं, ये आपकी जो डिस्क होती है ना, जी मोरों के बीच में एक डिस्क होती है, वो आपकी फट गई। ठीक है, वो जब फटती है ना तो फिर ये हिप के साइड में दर्द आता है, यहाँ से फिर नीचे पूरा पाँव तक जाता है। ठीक है, इसके प्रोसीजर में यही होता है कि टांग पहले हिप के साइड में आएगा, फिर पूरी टांग में आएगा, फिर पाँव की उंगलियों में होगा, फिर वो सुन होगी, फिर टांग सुन होगी, उसके बाद नीचे वाला जो हिस्सा होता है ना, उसका पैरालाइज होने का खतरा होता है। ठीक है, तो टांग सुन होना जो है वो लास्ट सिग्नल होता है, उससे पहले पहले आपने सारा ट्रीटमेंट कराना होता है। अभी ये जो आपका प्रॉब्लम है इसमें कम से कम आपके 3 से 4 सेशन होते हैं। अभी एक तो आपका फ्री हो जाएगा, ठीक है, उसके बाद जो आपके 2 सेशन होंगे वो आपको फिर उसके बाद लेने पड़ेंगे। ठीक है, हाय उधर लेट जाएं, सर उस तरफ करें, टांगें इस तरफ करें और सीधा ऑफिस जाएं। बिल्कुल सीधा लेटें, जिस्म को बिल्कुल सीधा करें, थोड़ा सा इधर आओ सेंटर में, बस जिस्म बिल्कुल सीधा छोड़ दें, ढीला छोड़ें। आप इधर आइए, देखें जरा इनके पाँव आपको बराबर लग रहे हैं, छोटे बड़े लग रहे हैं, टांग की छोटी बड़ी लग रही है आपको, ये इनसे देखें कौन सी छोटी है कौन सी बड़ी है। और सही इस तरफ खड़े हो, ये जो हील होती है ना, यहाँ से देखते हैं कौन सी छोटी है कौन सी बड़ी है, देखें ये बड़ी है, ये हील देखना, ये देखिए कितने पीछे, ये आगे देखिए, ये देखिए अब नजर आया, ये देखें कितने पीछे। ये जब मोरों का मसला होता है ना, फिर ये टांग छोटी बड़ी होती है। अभी हेड को सीधा छोड़ें, बस छोड़ दें, मुझे रिलैक्स छोड़ें सर, ढीला छोड़ दें, बिल्कुल ढीला छोड़ें। अभी साइड करवट पे होके लेटे, साइड करवट पे हूँ, थोड़ा सा आगे मेरे से पेट को थोड़ा सा आगे लें, बस कमर को नहीं, पेट को, सिर्फ पेट को आगे लें, जिस्म सीधा करें, जिस्म को बिल्कुल सीधा करें, इधर से पेट को सिर्फ आगे लें, ढीला छोड़ दें इसका, बिल्कुल ढीला छोड़ दें। आगे बंदे को रखें, पीछे जाने दें, बंदे को ढीला छोड़ दें। साइड चेंज करें, ढीला छोड़ें, थोड़ा सा आगे, पेट को आगे, पेट को आगे, इधर से पीछे करें जिस्म को, पेट को आगे रखें, ढीला छोड़ दें जिस्म, बिल्कुल ढीला छोड़ दें। इस हाथ को कंधे के ऊपर रखें, ऐसे सर को नीचे आराम से, ठीक है, ढीला छोड़ दें जिस्म, ढीला छोड़ें, पीछे जाने दें कंधे को। साइड चेंज करें, ये वाली करवट पे आने पे ढीला छोड़ दें टांग को,
सीधा लेट, हेड को सीधा कर, देखें जी टांग बराबर हुई है। होगी बराबर। अभी उठे जरा, उठ के चेक करें, इधर जरा चलें, चेक करें। सामने है तो सही, पर इतनी नहीं है अभी, अभी तो स्टार्ट है थोड़ा सा। ये देखो। जी कैसा महसूस हो रहा है? कंधों का प्रेशर खिंचाव खत्म हुआ है? जितने जल्दी होता है ये पूछे, इनसे पूछे। है जी प्रेशर, प्रेशर खिंचाव खत्म हुआ है कंधों का, कमर का दर्द खत्म हुआ है? ये थोड़ी के इतना बहुत डाढ़ा दर्द होना, दो पास इतना है। वो होगा, उस पर टाइम लगेगा आपका, ठीक है। जो सेंटर वाला दर्द है वो खत्म हुआ है, ये जो साइडों वाला ये काम हुआ है, ठीक है। साइडों वाले पे ना इस पे टाइम लगता है, यदि आपका एक सेशन हुआ है ना, इस पे कम से कम 3 से 4 सेशन होते हैं, ठीक है। उसमें आप इंशाल्लाह बिल्कुल ठीक हो जाएंगी, प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। सिर्फ ये है कि आप कल के सेशन की एंट्री करवा दें अपनी, कल भी आके एक सेशन लेंगे, फिर एक परसों ले लेंगे। आप 2 सेशन लेंगे ना तो इंशाल्लाह आप बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। जी इधर अभी ठीक है, चलिए।